एक वहाँ पे लॉक है। 3 बार आए, 4 बार भी हाँ। चुका होगा बनाने। 3 से 4 बार आया है। आवाज ही नहीं जा रहा है। साउंड मतलब एक बैग बहुत ज़्यादा होता है ना। हाँ, अच्छा। धीरे 10 मिनट चलता है तो इतना आवाज होने लगता है कि फिर बंद कर देते हैं। ये एसी फ्रेंड्स बहुत ही ज़्यादा साउंड कर रहा है। पहले तो आप इस एसी का साउंड सुनिए। ये हिटाची कंपनी का स्प्लिट एसी है, लेकिन इस तरह का प्रॉब्लम कोई भी एसी में आ सकता है। कोई भी एसी में साउंड का प्रॉब्लम आ सकता है एसी चलते हुए में। तो इस प्रॉब्लम का सलूशन मैं इस वीडियो के दौरान अभी तुरंत करने वाला हूं। लेकिन चैनल पर नए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और मैंने ब्लॉग चैनल भी बनाया है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप जाकर के उसको विजिट भी कर सकते हो। तो चलिए मेन हम लोग पॉइंट की तरफ आते हैं। ये एसी जब भी हमारा चल रहा है कुछ देर, तो उसके बाद क्या हो रहा है, इसमें साउंड बहुत ज़्यादा हो रहा है, जो कि स्टार्टिंग में आप लोगों ने तुरंत ही देखा होगा। तो ये प्रॉब्लम क्यों हो रहा है और इसका सलूशन क्या है, अभी तुरंत मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। उससे पहले मैं चाहता हूँ कुछ और भी चीज़ें आप लोग जान लो। जब भी आपको इस तरह का साउंड का प्रॉब्लम आए, कस्टमर अगर आपको बोले, तो सबसे पहले तो आप उसको एसी को स्टार्ट करें। स्टार्ट करने के बाद आप प्रॉब्लम समझे कि इसका साउंड कहाँ से आ रहा है। तो हम लोगों ने ये नोटिस किया इसका जो साउंड है वो लेफ्ट साइड से आ रहा है हमारा। ये हमारा कंफर्म हो गया। अब हम लोग क्या करेंगे, इस कैबिनेट को ओपन करने जा रहे हैं, क्योंकि कैबिनेट ओपन करेंगे तभी अंदर का कंडीशन कुछ पता चल पाएगा। तो हम लोगों ने सबसे पहले तो वही काम करना शुरू किया। इसका स्क्रू वगैरह को हम लोग ओपन कर रहे हैं ताकि कैबिनेट हमारा जल्दी से जल्दी ओपन हो सके। मैंने आप लोगों को एक और चीज़ अभी तुरंत ही मैंने आप लोगों को ये चीज़ बताया कि एसी कोई भी कंपनी का हो, लेकिन इस तरह का प्रॉब्लम आप लोगों को मिल सकता है। तो भाई इस चीज़ का आप लोग ध्यान रखें, ठीक है। कैबिनेट हम लोग अभी पूरा ओपन भी नहीं करें, लेकिन प्रॉब्लम का सलूशन हम लोगों को तुरंत ही मिल जाएगा। कैसे मिलेगा वो आप थोड़ा यहाँ पर ध्यान से समझिएगा, ठीक है। तो सारा स्क्रू को हम लोग ओपन कर रहे हैं 1 बाय 1 करके। और मैं अभी तुरंत ही से इसका लॉक वगैरह भी खोलूँगा ताकि ईज़िली हमारा प्रॉब्लम का सलूशन हो सके, ठीक है। तो यहाँ ढक्कन को भी ऊपर ओपन कर चुके हैं। अंदर भी स्क्रू रहता है, तो उस स्क्रू को भी हम लोगों को ओपन करना पड़ेगा। सारा स्क्रू को हम लोग 1 बाय 1 करके ओपन कर रहे हैं। जल्दी से जल्दी प्रॉब्लम हम लोग समझने का कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि इसका साउंड जो है ना बहुत ही ख़राब टाइप का साउंड है, जो कि किसी को भी इस तरह का साउंड बर्दाश्त नहीं होगा। और नींद तो इसमें भाई ख़राब होना है, मतलब होना है रात के समय में, जो कि कस्टमर भी इस तरह का प्रॉब्लम को फेस कर रहा था काफ़ी समय से। जो कि स्टार्टिंग में उन्होंने बताया 2-3 मिस्त्री आकर के गए थे, लेकिन कुछ चीज़ वो नोटिस नहीं कर पाए, इसी कारण से शायद हो सकता है। तो यहाँ देख सकते हैं, तो हमारा तो कैबिनेट पूरा ओपन हो गया था। अब मैंने यहाँ पर क्या किया, लॉक वगैरह को खोल रहा था, क्योंकि कैबिनेट को तो ओपन करना ही है हमें। तो सारा लॉक को ओपन करते ही करते में मुझे कुछ मतलब ऐसा लगा कि भाई एक बार उस जगह पे टच करना ज़रूरी है, उस जगह पे चेक करना ज़रूरी है। तो मैं वही करूँगा। यहाँ ध्यान दीजिएगा आप, ठीक है। यहाँ देख सकते हैं, मुझे मतलब लगा कि ब्लोअर को एक बार टच करके देखते हैं ज़्यादा साउंड अगर आ रहा है तो मेरा शक कंफर्म वही लगा कि हाँ भाई यहाँ से कुछ प्रॉब्लम है। तो कैमरा मैंने हाथ में ले लिया और मुझे लगा कि भाई अब आप लोगों को दिखाना है कि प्रॉब्लम क्या है और किस जगह से ये प्रॉब्लम हमारा आ रहा है। ब्लोअर यहाँ से डैमेज है। ब्लोअर का जो पत्ती रहता है वो टूट करके यहाँ पर हट चुका है, जिसकी वजह से ये साउंड आ रहा है। अगर इस तरह का साउंड कभी भी आपके पास है, 2 जगह ये प्रॉब्लम करता है। पहले तो यहाँ पर जो बूस्ट रहता है उसका प्रॉब्लम होता है। सेकेंडरी चीज़ जो होता है हमारा ब्लोअर को एक बार ज़रूर से ज़रूर नोटिस करें। इस केस में हमारा बूस्ट ख़राब नहीं था। इस केस में हमारा जो प्रॉब्लम था, जो साउंड बहुत ज़्यादा आ रहा था, ये हमारा जो ब्लोअर है वो डैमेज है और बहुत ख़राब तरीके से डैमेज हुआ है, जिसकी वजह से साउंड आ रहा है। आप यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ठीक है। मैं आप लोगों को अच्छे तरीके से यहाँ पर दिखाने का कोशिश कर रहा हूँ क्यों ऐसा साउंड आ रहा है। इसको मूव कर रहा हूँ। देखिए पहले तो यहाँ पर एक क्रैक किया हुआ है, देख सकते हैं यहाँ पे बहुत ही ख़राब तरीके से। और ऊपर में भी 2-3 डैमेज है, यहाँ पर पत्ती दोनों 2-3 गैप हो चुका है। तो इसी प्रकार से आपका साउंड आएगा। कभी भी इस तरह का प्रॉब्लम होता है तो बहुत ज़्यादा साउंड होता है, तो एक बार ब्लोअर को नोटिस करें। ब्लोअर के कारण भी इस तरह का साउंड आपको आ सकता है। तो ये कुछ प्रॉब्लम था जिसका मुझे आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से बताना था कि कभी भी इस तरह का साउंड आता है इंडोर यूनिट से, कोई भी कंपनी का हो, तो भाई ब्लोअर को नोटिस करें। या फिर आपका जो लेफ्ट साइड में बूस है वो ख़राब होने से भी वो फट जाएगा, या फिर उसे ग्रीस वगैरह वहाँ से हट जाता है, तो आपका इस तरह का साउंड आता है। उम्मीद करते हैं वीडियो आप लोगों को काफ़ी पसंद आया होगा। इस वीडियो से आप लोगों को अच्छा खासा नॉलेज मिला होगा। अगर वीडियो पसंद आता है फ्रेंड्स, तो प्लीज़ से प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आज इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स, वंदे मातरम, जय हिंद।